बारिश का इंतज़ार होता है और बारिश के आने के बाद आफत ही आफत। और बारिश की वजह से जब हादसे होते हैं तो दिल घबरा जाता है। बारिश की वजह से पहला हादसा हो चुका है शास्त्री नगर सेक्टर 9 में। एक 2 मंजिला मकान तेज धमाके के साथ भरभरा कर गिर पड़ा, जिसमें चौकीदार के घायल होने की सूचना स्थानीय लोगों ने जैसे तैसे चौकीदार को बाहर निकाला और अस्पताल में भर्ती करा दिया है। हादसे में किसी जनहानि की या किसी प्रकार के जान माल के खतरे की कोई सूचना नहीं है। एक व्यक्ति इसमें इंजर्ड हुआ है, उसे पास के अस्पताल में अभी इलाज हेतु भर्ती कराया गया है। बाकी हमारा फोर्स थाना नौचंदी का यहाँ मौके पर है और चीज़ों को हम असेस कर रहे हैं, जानकारी कर रहे हैं।